Hello students, myself Rakesh Mishra. In this video lecture, I will describe you the process of reproduction in human being. Actually, before it, there is need to draw by you the human male reproductive system and human female reproductive system. The video is available in the channels and also it will be shared to your WhatsApp group. But you need to draw and be conceptual regarding the human male reproductive system and human female reproductive system. As you all know, the primary sex organ of human male reproductive system is testes, and primary sex organ in human female reproductive system is ovary. What is primary sex organ? Many students actually during the live session and also for the comment box also describe and ask me regarding the primary sex organ. Actually, the primary sex organ are those kinds of organ that produce gametes. Gametes for male reproductive system is sperm, and gametes for female reproductive system is egg cells or ovum. The egg cells form inside the ovary, so the ovary will be primary sex organ, and the sperm form inside the testis, so the testis will be primary sex organ for the male. Not only sperm secreted by the testis, the hormones testosterone or androgen also secreted from the testis. Same things, the ovary do not form the egg cells or ovum. Ovary also form the estrogen and progesterone hormones. That has the other function. Later I will describe you. But keep in mind, the process of reproduction is very important and essential to know regarding the human reproductive system. Let us talk about and categorize the all events that happen during the process of reproduction. One by one, I will also describe you in this video lecture. First of all, there is need to write the process of reproduction. That is from the formation of sperm to the development of baby and also the milk feeding. So from the formation of sperm and egg cells, that is formation of gametes, to the birth, there is a need of special stepwise events that will be discussed by me in this video lecture. So without delay timing, let me introduce you. This is the all about matter for class 10, not class 12, because in class 12 there is a very deep description required. That is not meaning the over smart. So don't become over smart regarding the particular process. That is, be conceptual. Class 10th student, be conceptual regarding the process of fertilization in human being. One by one, I will describe. The point one, gametogenesis. Gametogenesis. Point two, the gamete transfer. Point three, fertilization. Point four, the blastulation. Point five, the implantation. Point six, the placentation. Point seven, gastrulation. Point eight, organogenesis. Point nine, the gestation. Point ten, the part urination. And point 11, the lactation. So some of the 11 points, there are 11 points, that is the stepwise process that common in the human reproductive system. In case of animal it is common, but we are talking about the human reproductive system. Gametogenesis, it means the gamete formation. It means the gamete formation. Gamete formation. Gamete formation in male is known as sperm formation, and gamete formation in female is known as ova formation. The sperm formation is known as spermatogenesis. Spermatogenesis. And gamete formation in female, that is ova formation, is known as oogenesis. Enough. For class 10, it is enough.
गैमीट जो ओवा होता है वो नॉन मोटाइल होता है, एक जगह फिक्स रहता है बॉडी के अंदर, एक जगह फिक्स रहता है, और जो स्पर्म होता है वो मोटाइल होता है, टैडपोल लाइक स्ट्रक्चर होता है, इस तरह से टैडपोल लाइक होता है स्ट्रक्चर। टेंथ वाले नहीं समझेंगे, स्ट्रक्चर टेंथ वाले नहीं बनाएंगे, ट्वेल्थ वाले बनाते हैं, ठीक है। तो वो ट्वेल्थ में ब्रीफ डिस्क्रिप्शन, उसका स्ट्रक्चर बनाना और सारी चीजें करना। एग सेल नॉन मोटाइल होती है, इस तरह से ये एग है और ये क्या है स्पर्म। स्पर्म फॉर्म इन साइड द टेस्टिस, द फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म इज नोन एज स्पर्मेटोजेनेसिस, एंड एग सेल फॉर्म इन साइड द ओवम इन साइड द ओवरी, देन द फॉर्मेशन ऑफ ओवम इज नोन एज ओजेनेसिस, ठीक है। द फॉर्मेशन ऑफ गैमेट इज नोन एज गैमेटोजेनेसिस। गैमेट ट्रांसफर, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाले हर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से मेल गैमेट्स को फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक ट्रांसफर करना पड़ता है। पॉलन ग्रेन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंथर से निकल के स्टिग्मा ऑफ फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे गया था, तो वहां पे तो पॉलिनेशन बोल दिए थे गैमेट ट्रांसफर को, लेकिन यहाँ पे क्या बोलेंगे इनसेमिनेशन या इजेकुलेशन बोलते। इट इज ऑल्सो नोन एज इनसेमिनेशन और इजेकुलेशन। सो डोंट बी कंफ्यूज व्हाट इज द डिफरेंट बिटवीन इनसेमिनेशन एंड इजेकुलेशन। रिलीज ऑफ स्पर्म फ्रॉम द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम टू द रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट ऑफ फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है, इस पे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। फर्टिलाइजेशन, प्रोसेस ऑफ फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट्स। तो मेल गैमेट्स क्या है स्पर्म, स्पर्म यहां पे मैं बना दे रहा हूं, स्पर्म मूव करते करते कहां गया फैलोपियन ट्यूब। आपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑफ फीमेल में देखा होगा फैलोपियन ट्यूब ऐसे बना था, ये फैलोपियन ट्यूब, ये ओवरी, ओवरी ठीक है, यहां पे यूटरस वगैरह, ठीक। तो ये फैलोपियन ट्यूब है, इसको आपको ध्यान में रखना है, फैलोपियन ट्यूब दैट इज द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन। फैलोपियन ट्यूब क्या है फर्टिलाइजेशन का साइट है। ट्वेल्व में क्या है फैलोपियन ट्यूब के कई सारे पार्ट है, ये क्या इनफंडिबुलम स्थमस एम्पुला, तो ये तीनों में क्या होगा तीनों में से स्थमस एम्पुला के जंक्शन पे ही फर्टिलाइजेशन होता है, स्थमस एम्पुलरी जंक्शन पे ही फर्टिलाइजेशन होता है। लेकिन टेंथ वाले क्या पढ़ेंगे साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन इज फैलोपियन ट्यूब, ठीक है। तो फैलोपियन ट्यूब में स्पर्म आकर के वेट कर रहा है और ओवा निकल गया कहां से ओवरी से, रिलीज आउट हुआ ओवरी से, ओवा क्या होगा रिलीज आउट हो गया और ये पहुंच गया कहां पे ये भी फैलोपियन ट्यूब में आ गया, और ये ओवा है जिसको सिंगुलर में ओवा बोलेंगे, ये स्पर्म है, दोनों क्या होगा फ्यूज हो गया और फ्यूज होने के बाद एक स्पेशल स्ट्रक्चर बनाएगा जो मैं यहां बाहर बना रहा हूं, इसको बोलेंगे जाइगोट। सो जाइगोट बनाने के प्रोसेस तक फर्टिलाइजेशन होगा, सिंगामी होगा और उसके बाद जब जाइगोट बन जाएगा तो फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। तो इसका रिजल्ट क्या होगा फर्टिलाइजेशन का, द फर्टिलाइजेशन ऑलवेज गिव्स द जाइगोट, ठीक है। नेक्स्ट ब्लास्टुलेशन, ब्लास्टुलेशन क्या होगा अब इस जाइगोट में सेल डिवीजन होगा, कौन सा सेल डिवीजन माइटोसिस होगा, ठीक है। और पहले दो सेल बनेंगे फिर चार सेल बनेंगे फिर आठ सेल बनेंगे, ठीक है, ऐसे ही ढेर सारे सेल बनेंगे, जब मास ऑफ सेल बनेगा और उसके अंदर ब्लास्टोमीरिया डेवलप हो जाएगा ऐसे, यानी कैविटी डेवलप हो जाएगी, मल्टीपल सेल्स फ्रॉम 8 to 32 स्टेज, अगर सेल्स 8 to 32 तो उसको ब्लास्टुला स्टेज बोलते हैं और उसके अंदर क्या हो जाएगा एक कैविटी बन जाएगी, इसको बोलते हैं ब्लास्टोमियर, ब्लास्टोमियर। सेल डिवाइड करते करते पहले दो सेल चार सेल आठ सेल उसके बाद 8 to 32 स्टेज के बीच में सारे सेल्स को बोलेंगे ब्लास्टोमियर, ब्लास्टुला स्टेज। ये क्या है ब्लास्टुला, और ये ब्लास्टुला स्टेज में ही इम्प्लांटेशन होता है, यानी कि वो अभी लुढ़कते लुढ़कते या 8 to 32 स्टेज लुढ़कते लुढ़कते कहां पहुंच जाएगा ओवरी के लाइनिंग पे और वहां पे वो चिपक जाएगा, जिसको बोलेंगे चिपकने के प्रोसेस को बोलेंगे इम्प्लांटेशन, ठीक है। तो आप इतना जान लीजिए कौन सा स्टेज जाके ओवरी पे इम्प्लांट होता है चिपकता है ब्लास्टुला स्टेज, ठीक है। तो यहां पे अब आगे के इवेंट्स को मैं इधर बना दे रहा हूं, इसको थोड़ा सा इरेज कर दे ताकि आपका क्लियर कट हो जाए। अब ये है थोड़ा, ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ओवरी, समझ
सपोज दैट ये ओवरी और ये फैलोपियन ट्यूब, यहाँ का काम खत्म हो गया, ब्लास्टुला बन गया, खत्म हो गया, ठीक है। ये ब्लास्टुला लुढ़कते लुढ़कते कहाँ आ गया, ये लुढ़कते लुढ़कते आ गया एंडोमेट्रियम वॉल ऑफ यूटेरस, ये एंडोमेट्रियम वॉल ऑफ यूटेरस। और ये एक्चुअल में कुछ नहीं होता, थिक ब्लड लाइन ही होती है। ये क्या होता है, थिक ब्लड लाइन। कैसे बनती है, ओवरी से, यहां पे ओवरी होगा ना, ओवरी से एक हॉर्मोन निकलता है प्रोजेस्टेरोन। ये प्रोजेस्टेरोन हॉर्मोन जो है इस एंडोमेट्रियम वॉल ऑफ जो लाइनिंग है इसको थिकनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल, इसको थिक करता है और ब्लड में नरिशमेंट होता है। इसलिए ये जो ब्लास्टुला बना है ये लुढ़कते लुढ़कते आएगा और कहीं भी आकर के चिपक जाएगा, ठीक है। और इस चिपकने के प्रोसेस को ही बोलते हैं इम्प्लांटेशन, ब्लास्टुला के फॉर्मेशन को ब्लास्टुलेशन, चिपकने के प्रोसेस को बोलते हैं इम्प्लांटेशन, ठीक है। और इसके साथ इमर्ज हो जाएगा, क्योंकि ये रिजिड है, सरफेस स्मूथ रहता तो कोई बात नहीं थी, ये एंडोमेट्रियम का जो लेयर है वो क्या रिजिड है, रफ है, तो उसके साथ उसको चिपकने में आसानी होती है। और उसके सेल्स के बीच में इसके जो क्रिप्ट्स है, इसके दरारे हैं, एंडोमेट्रियम वॉल की जो दरारे हैं उसके बीच में ये ब्लास्टुला अपने सेल्स को पिनेट्रेट करना शुरू कर देता है। और उसके साथ इंटर डिजिटाइजेशन प्रोसेस के थ्रू, यानी कि सेल टू सेल इमर्जिंग के थ्रू पूरी तरह से चिपक जाता है और एक ट्यूब लाइक कनेक्शन डेवलप करता है, ठीक है। ये डेवलप करते करते एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है, ट्यूब लाइक कनेक्शन डेवलप करता है, और इसको बोलते हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को बोलते हैं प्लेसेंटा, दैट इज नोन एज प्लेसेंटा, दिस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर इज नोन एज प्लेसेंटा, ठीक है। देन इम्प्लांटेशन मल्ली अटैचमेंट एंड प्लेसेंटेशन द प्लेसेंटा फॉर्मेशन, एंड देन आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ प्लेसेंटा द एम्ब्रियो स्टार्ट गेटिंग नरिश फ्रॉम द मदर्स बॉडी, फ्रॉम द मदर्स मिल्क। अब ये मदर्स मिल्क, मदर्स बॉडी से, मदर्स ब्लड से, नॉट मिल्क, मदर्स ब्लड से ये कंटिन्यूअस नरिशमेंट लेना शुरू करेगा और इसका ग्रोथ होना शुरू करेगा। ग्रोथ होकर के ये अपने बॉडी के चारों तरफ थ्री जर्मिनल लेयर डेवलप कर देगा, तीन तीन जर्मिनल लेयर डेवलप। और ये थ्री जर्मिनल लेयर वाला स्टेज बोला जाता है गैस्ट्रुला स्टेज। कौन कौन से जर्मिनल लेयर, आप टेंथ में या उसके टेंथ में नहीं, नाइन्थ में या उससे पहले के स्टेज में पढ़े होंगे, इनर मोस्ट लेयर इज नोन एज एंडोडर्म, मिडिल मोस्ट लेयर इज नोन एज मीजोडर्म, एंड आउटर मोस्ट लेयर इज नोन एज एक्टोडर्म। तो थ्री जर्मिनल लेयर जब बन जाएगा तो उस स्टेज को बोलेंगे गैस्ट्रुला स्टेज। अब ये गैस्ट्रुला स्टेज के बाद जो जितने लेयर है वो सब अलग अलग ऑर्गन बनाना शुरू करेंगे, बाहर का है तो स्किन बनाना शुरू करेगा, बीच का है तो स्केलेटल सिस्टम, बोन मैरो ये सब बनाना शुरू करेगा, अंदर का है तो ये इंटेस्टाइनल और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट वगैरह बनाना शुरू करेंगे। मतलब क्या है कि तीनों लेयर्स के अलग अलग काम हो जाएंगे, ठीक है, और वो ऑर्गन डेवलप करना शुरू करेंगे, ठीक। तो इसमें अब क्या हो जाएगा, ऑर्गन डेवलपमेंट हो जाएगा, दैट इज नोन एज ऑर्गेनोजेनेसिस। अब ऑर्गन डेवलपमेंट के बाद से क्या होगा, ऑर्गन डेवलपमेंट के बाद से कुछ समय तक बेबी फुल मैच्योर होने के बाद बॉडी के अंदर, यानी कि यूटेरस के अंदर ही रहेगा। ये कौन सा पार्ट है, ये यूटेरस, ठीक है, यूटेरस के अंदर ही बेबी कुछ समय तक रहेगा। इस यूटेरस के अंदर बॉडी के रहने के प्रोसेस को बोलते हैं गैस्ट्रेशन। सो गैस्ट्रेशन इज द पीरियड इन विच बेबी रिमेन इन वॉम्ब, गैस्ट्रेशन इज द पीरियड इन विच बेबी रिमेन इन womb, and it is 270 days of period for human being, that is 270 days, the gestation period of human being is 270 days, that is 9 months, in which baby remain in womb, keep in mind, without any physical activities they remain inside the body, and after getting full maturity, that is up to 270 days, baby required to eliminate outside from the uterus, either the surgical method or normal natural method. So released out of baby outside from the uterus, body अगर baby की body body जो है uterus से बाहर आ गई naturally या artificially, तो उस process को बोलते हैं part division, that is the simple meaning of part division is the delivery of baby, the delivery of baby simple meaning is known as part division. इसके बाद एक और stage को मैंने add कर दिया, lactation. Lactation is the process in which milk feeding required, that is the milk feeding of baby up to 6 months is known as process of lactation, that is very important, very essential to understand. Lactation is the period in which baby starts milk feeding, that is very essential. To placenta ka function puchta hai kabhi kabhi,
प्लेसेंटा का फंक्शन, इसका फंक्शन पूछता है। आई होप इसको कर लेंगे या लाइव क्लास में इसको डिस्कस कर लेंगे। फंक्शन ऑफ प्लेसेंटा बाय द विद द हेल्प ऑफ प्लेसेंटा बेबी गेट नरिशमेंट फ्रॉम द बॉडी, ठीक है। और प्लेसेंटा ये पूरा पूरा प्लेसेंटा, ठीक है। और ये प्लेसेंटा जो है जहां पे लिंक रहेगा, जहां पे कनेक्टेड रहेगा, कहां पे भाई, जहां पे बॉडी से कनेक्टेड रहेगा, मदर्स के बॉडी से, उसको बोलते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड। तो अम्बिलिकल कॉर्ड क्या है, यूसी में लिख दिया, तुम लिख सकते हो, यहां पे लिख दे रहे हैं अम्बिलिकल कॉर्ड विद द हेल्प ऑफ प्लेसेंटा, विद द हेल्प ऑफ अम्बिलिकल कॉर्ड प्लेसेंटा अटैच इटसेल्फ विद द मेन बॉडी ऑफ मदर, दैट इज द यूटेरस ऑफ मदर, ठीक है। तो आप इस कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिए दिमाग में। द फंक्शन ऑफ प्लेसेंटा इज प्रोवाइड द नरिशमेंट टू द बेबी, एंड सेकेंड फंक्शन विद द हेल्प ऑफ प्लेसेंटा द बेबी सीक्रेट देयर एक्सेप्टिव प्रोडक्ट इन ह्यूमन मदर्स ब्लड। मदर्स ब्लड में प्लेसेंटा के थ्रू बेबी क्या करता है कि अपना एक्सेप्टिव प्रोडक्ट रिलीज करता है, ठीक है। तो ये सब छोटी छोटी चीजें हैं, इसको आप कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिए। तो ओवरऑल एक बार समरी बता देना है, गैमेटोजेनेसिस फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स दैट इज द स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ओजेनेसिस, गैमेट ट्रांसफर इट मींस द इजैकुलेशन द रिलीज आउट ऑफ मेल गैमेट्स नॉट फीमेल गैमेट्स रिलीज आउट ऑफ द मेल गैमेट्स फ्रॉम द बॉडी, फर्टिलाइजेशन फ्यूजन ऑफ मेल गैमेट विद द फीमेल गैमेट दैट इज नोन एज सिंगैमी एंड अकर्स इन फैलोपियन ट्यूब ऑफ फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ब्लास्टुलेशन फॉर्मेशन ऑफ 8 to 32 स्टेज इज नोन एज ब्लास्टुलेशन, इम्प्लांटेशन अटैचमेंट ऑफ ब्लास्टुला लार्वा विद द एंडोमेट्रियम वॉल ऑफ यूटेरस, प्लेसेंटेशन फॉर्मेशन ऑफ प्लेसेंटा द ट्यूबुलर कनेक्शन, गैस्टुलेशन फॉर्मेशन ऑफ 3 जर्मिनल लेयर, ऑर्गेनोजेनेसिस फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑर्गन इनसाइड द बेबी, गेस्टेशन द पीरियड इन विच बेबी रिमेन इन वॉर्म, पार्ट्यूरेशन द डिलीवरी ऑफ बेबी, लैक्टेशन द मिल्क फीडिंग ऑफ बेबी। आई होप योर कॉन्सेप्ट रिगार्डिंग गैमेटोजेनेसिस टू लैक्टेशन इज क्लियर। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन मेक समरी एंड मेक योर कमेंट्स इन कमेंट बॉक्स आइदर इन लाइव क्लास। थैंक यू।